दोस्तों, क्या आपको पता है कि छींक आने पर हम अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहते हैं? इसके पीछे एक बहुत बड़ा राज छुपा है। आज है हमारे चैलेंज का डे 4। जब हमें छींक आती है तो हमारे जिस्म से हजारों जर्म्स बाहर निकलते हैं और दिल की धड़कन एक पल के लिए रुकती है। इसलिए सुन्नत यह है कि हम कहें अल्हम्दुलिल्लाह और सुनने वाला कहे रहीमुक अल्लाह, मतलब अल्लाह तुम पर रहम करे। अमल हमारी सेहत की हिफाजत की दुआ है। क्या आपने आज किसी को या रहमुक अल्लाह कहा? कमेंट में जरूर बताएं और कल के लिए सब्सक्राइब कर लें।